नमस्कार दोस्तों, MRG चैनल में आपका स्वागत। सिलेंडर इंजन का हेड है, उसको अपन फिटिंग करते हैं। आज फिटिंग कैसे होता देखते हैं। ये 1 नंबर का वाल है जो इसमें लगेगा। 1 नंबर में जो ये नंबर होते हैं, ये नंबर जो वाल हेड रिपेयरिंग करके देते हैं अपने को, वो अपने हिसाब से लगा के देते हैं। उसी में अपने आप को लगातार इस मार्क किया होता है, इस मार्क को फॉलो करते हुए अपने को ये फिटिंग करना है। ये 1 में हो गया और ये 2 नंबर का है जो 2 में हो जाएगा। इसमें देखो, ये एक छोटी स्प्रिंग लगती है, फिर ये एक बड़ी स्प्रिंग लगती है, और ये एक और छोटी स्प्रिंग लगती है, और ये एक बड़ी स्प्रिंग लगती है। इनकी ये हेड की कटोरी आती है, एक एक कटोरी दोनों में लगती है, जिसमें ये लॉक होते हैं वालों के। इनको ये कोर ऊपर की तरफ रखते हुए अपन फिटिंग करते हैं। ये भी इसी तरह इसमें आएगा। जैसे ये देखो लॉक है, इसकी ये कॉलर है, कॉलर ऊपर रहेगी ऐसे टॉप की तरफ। ये चलो इसको वाल के अंदर फिटिंग करते हैं। ये देखो दोस्तों, एकदम फिटिंग हो गए। थोड़ा सा हल्का सा इस पे धक्का दे दो और ये देख लो एकदम। अब अपन ऐसा करते हैं, हेड गैस्केट लगा के हेड को फिटिंग करते हैं और फिटिंग करके दिखाते हैं आपको कि हेड गैस्केट कैसे फिटिंग होता है। लगातार करते हुए देखते हैं अपन। ये अभी गैस्केट में दोस्तों ऑयल डालना चाहिए। हाँ, आने दो बस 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 बस। ये ऑयल डाल के इसको अपन 5-10 मिनट रख देते हैं। उसके बाद में इसको बाहर निकाल के सीधा ब्लॉक के ऊपर लगा के फिटिंग कर देंगे, जो कि अभी लगातार करते हुए अपन देखेंगे कैसे होता है। ये अभी रखते हैं। ये गैस्केट है दोस्तों, इसको ऑयल में अपने 10 मिनट रखा है। मैंने वीडियो रोक के 10 मिनट रखा है इसको, और इसको बाहर निकालते हैं। देखो ये ऑयल में गैस्केट मैंने इसलिए रखा है कि इसमें जो कॉकशीट आती है वो एकदम से ऑयल में भीग जाए। ये लुब्रिकेंट हो जाती है, उससे फिर गर्म होती है तब जलती नहीं है। इसीलिए इसके ऊपर ये ऑयल लगाया है, और इसी से सीधा अपन हेड पे लगा के फिटिंग कर दो। कोई दिक्कत नहीं है 1% भी। इस जगह जो लेबल आता है वो उतारा है मैंने। इसी कड़ी में लगातार देखते हुए अपने हेड को फिटिंग करते हैं। लो बोल्ट लो।
देखो दोस्तों, अपन कसेंगे तब इस नट को थोड़ा कसा, फिर इस नट को थोड़ा कसा, इसको भी साथ में कसा, इसको भी साथ में कसा, ऐसे ही कसते हुए लगातार आमने सामने टाइट करते हुए अपन इसको कसते हैं। अभी इसको टॉर्क रिंच से चेक करते हैं। टॉर्क रिंच से कसते हैं, चेक कर लेते हैं। 130 पे रखना चाहिए मेरे हिसाब से। लोग अपने अपने हिसाब से अलग अलग रखते हैं, लेकिन ये 5 सूत का नट है। 5 सूत के नट के लिए 130 पे टॉर्क रिंच होना चाहिए। इसी कड़ी में अभी टैपिट कैसे करते हैं चेक करेंगे। ये लगा, बस लगा। ये दोस्तों जो रोड़े आती है दोनों, इनको देख चेक करा, ये अपन दोनों बराबर आती है। इसमें कोई में डाल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। सही कर इसको, सही कर, सही कर, सही कर। इसको ऊपर लगाते हैं उस टाइम देख लेना है कि ये मछली लगो, होना लगो। ये अब दोस्तों अपन टैपिट करते हैं इसके। दोस्तों ये इसके टैपिट करते हैं अपन। टैपिट करने के लिए देखो इंजन को घुमाते हैं, तब ये फायरिंग पे आया और ये वापस जा रहा है। जिस टाइम ये फायरिंग पे आता है उस टाइम पिस्टन टॉप पे रहता है। ये देखो यहाँ देखो, ये मैंने ये एक यहाँ सुअर डाल रखा है, उसमें से देखो ये ठीक है। इसकी जगह अपन जो इंजन का व्हील आता है उस पे मार्क आते हैं,
लेकिन वो मार्क क्या होते हैं कि इंजन जब पुराना होता है, जब मार्क ख़त्म हो जाते हैं, उस वजह से अपन मार्क देख नहीं पाते हैं। तो मेरे हिसाब से जिस टाइम कैम फायरिंग पे होती है और ये वाल उड़ते बैठते रहते हैं, उस टाइम पिस्टन टॉप पे होता है। उस जगह से अपन एक राउंड पूरा उल्टा ले लेते हैं और चक्के पे यहाँ निशान आते हैं, यहाँ निशान लगा देते हैं। इस निशान को देखते हुए जैसे ये यहाँ इस जगह इंजन टॉप पे आया और अपन ने यहाँ निशान लगा दिया। इसी जगह से घुमाते हुए एक राउंड ले लो यहाँ, और ये एक राउंड लोगे तब इंजन का चक्का उसी जगह है। और ये देखो ये पिस्टन अपना टॉप पे आ गए। देखो ये अंदर जा रहा है, ये देखो ये वापस आ रहा है, और ये निशान भी अपनी जगह आ रहा है। ये बस इस जगह अपन टैप इट करते हैं। इसके टैपिट दोस्तों हम तो अंदाज से करते हैं कि इसके अंदर 12-13 की पत्ती की गैप होना चाहिए। क्यों कि पत्ती डालने की जगह नहीं है, इसलिए अपन हाथ के इशारे से ये ठीक है। देखो इतनी पल्ले होनी चाहिए। चलो ये भी ठीक है, ये हो गया टैपिट। अब इसको नोजल लगा के चालू करके दिखाते हैं आपको। ये एक नोज़ल है और इसको इंजेक्टर भी बोलते हैं, यानी डायरेक्ट इंजेक्शन इंजेक्टर नोज़ल, जो दोस्त अपनी भाषा में बोलते हैं वो बोल सकते हैं। ये एक नोज़ल वाशर है जो नोज़ल के इंजेक्टर के नीचे लगता है। थोड़ा इसको ग्रीस लगा के वाशर को चेप के नोज़ल अंदर डालते हैं। ये 2 वाशर लगते हैं। दोस्तों ये एक सिलेंडर का इंजन है, इसका अपन ने हेड रिपेयरिंग करके फिटिंग किया है, और ये अभी नोजल लगा के इसको अपन स्टार्ट करेंगे। घुमा इंजन, घुमाओ इंजन घुमाओ। अभी इसको दोस्तों देखो स्टार्ट करते हैं। पहले इसका एयर निकालते हैं अभी यहाँ से। बस ये देखो तेल आने लग गया है। एयर निकाल के नोजल पाइप भर के फिर अपन इसको नोजल को थोड़ा कस देते हैं। ये देखो नोजल की आवाज़ आने लग गई है। अब ये दोस्तों इंजन पूरा तैयार है, इसको अपन चालू करते हैं। फिटिंग करके रेडी रेट कर दिया इसका हेड, और इसको चालू करते हैं।
दोस्तों देखो इंजन तैयार है, रेडिएटर चल रहा है। और इस वीडियो को देखना और आगे भी शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना और घंटी के निशान को दबाना, ताकि इसके आगे अलग अलग पार्ट के, कभी पंप का, कभी क्रैंक का, कभी इस चक्के का, इस व्हील को निकालने का और वीडियो बना के हम MRG चैनल के जरिए आप लोगों तक पहुंचाने की कोशिश करेंगे। और आप MRG चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। दोस्तों